जय पीरा दी जी आप सब संगत मेरी पीर सरकार चैनल ते स्वागत है जी संगत जी अज का विशा है कि सानू पीर बाबा जी दे वर्त कि रखने चाहिदे हन वर्त विच की खाना चाहिदा है अते की नहीं खाना चाहिदा संगत जी जो लोग पीर बाबा जी नू मंदे हन उना दी बंदगी करदे हन वो पीर बाबा जी दे वर्त जरूर रखते हन अते कुछ भगत अजिहे हुंदे हन जिहड़े वर्त रखना तो चाहते हैं पर उना वर्त रखा पता नहीं होंगे सो संगत जी अज अख बारे पूरी जानकारी देव सो संगत जी इस चैनल हो तो इस चैनल नू जरूर सब्सक्राइब करना जी संगत जी हूं अस वीडियो शुरू करते हाँ संगत जी पीर बाबा जी दे वर्त दो प्रकार के होंगे निर्जला वत जिस कुछ भी नहीं खा पीना होंगे दूसरा जिस थोड़ा भोजन खा सकते हाँ संगत जी वर्त नोजा भी कहा जाता है संगत जी सब तो पहला असी निर्जला वर्त बारे जानते हाँ संगत जी निर्जला वर्त रखन लई तो हानू सवेरे चार बजे तो पहला उठ के ना तो के साफ सुथरे कपड़े पहनने हन अते उस तो बाद कार विच जिस थां ते तुसी पीरां दे चिराग रोशन करदे हो उस थानू साफ कपड़े नाल साफ करना है अते गंगा जल छिड़कना है फिर चिरागानू साफ करना है अते बाद विच पीर बाबा जी दे नाम दा चिराग रोशन करना है अते न्याज बना के जा कोई मिठे प्रसाद दा लवाना है संगत जी इस तो बाद तुसी पीर बाबा जी अग्गे दुआ फरियाद करनी है अते कहना है कि असी तो हड़े ना दा वर्त रख्या है तुसी इस नू मंजूर करना जी अते इस वर्त नू पूरा करन विच मेरी मदद करना जी जेकर पीर बाबा जी मेरे तो कोई अन जाने विच गलती हो जाए ता जी मैनू माफ करना जी संगत जी इस गल दा ध्यान रखना है कि जेकर तुसी निर्जला वर्त रखते हो तो चिराग रोशन अते दुआ करन तो पहला तुसी भोजन करना है पर चिराग रोशन दुआ करने कुछ खाना है कोई काम नहीं करना जिस न किसी का दिल दुखी होवे गुस्सा नहीं करना ते हंकार तो दूर रहना है झूठ नहीं बोलना सो संगत जी इना चीजा तो दूर रहना है जिना हो सके दान पूर्ण करना है संगत जी फिर तुसी शाम भी पीराम चिराग रोशन करना है अते पीर बाबा जी अगे दुआ फरियाद करनी है अते अपनी गलती दी माफी मंगनी है फिर रात नू सो जाना है फिर अगले दिन सवेरे चार बजे तो पहला उठ के ना तो के साफ सुथरे कपड़े पाके पीर बाबा जी दे चिराग रोशन करने और न्याज बना के मथा टेकना है अते पीर बाबा जी अगे दुआ फरियाद करनी है

सो संगत जी हम गल करते हाँ दूसरे वर्त की जिस कुछ खा सकते हाँ सो संगत जी इस वर्त सब सवेरे तो बाद विच जिस तुसी तीर दे चिराग रोशन कर दे हो उस थानू चंगी तरह साफ कपड़े नाल साफ करना है अते गंगा जल छिड़कना है फिर चिराग न साफ करके पीराम दा चिराग रोशन करना है अते बना के जा कोई मिठे प्रसाद दा भोग लगाणा है उस तो बाद संगत जी तूसी पीर बाबा जी अग्गे दुआ फरियाद करनी है अते कहणा है कि मैं तो हड्डे ना दा व्रत रख्या है पीर बाबा जी इस मंजूर करना जी इस व्रत नु पूरा करण विच मेरी मदद करना जी अते मेरे तो जेकर कोई पोल हो जाए ता मेनू माफ करना जी संगत जी फिर चिराग रोशन ते दुआ फरियाद करन तो दो घंटे तो बाद तुसी दूध पी सकते हो ते दस ग्यारह कोई फल फरूट खा सकते हो फिर संगत जी दोपहर वेले दो तीन तो बजे भी तुसी कोई फरूट खा सकते हो दूध पी सकते हो संगत जी इस वर्त दे दौरान भी तुसी सारा दिन पीर बाबा जी का नाम जपना है बुरे काम तो दूर रहना है झूठ नहीं बोलना गुस्सा नहीं करना ते किसे चीज दा हंकार नहीं करना जिन्ना हो सके दान पुन करना है सच बोलना है अते पीर बाबा जी दी बंदगी करनी है सो संगत जी इस तो बाद तुसी शाम नू पीरा दे नाम दा चिराग रोशन करना है होना अगे दुआ फरियाद करनी है अपनी गलती दी माफी मंगनी है अते रात नू दूध पी के सो जाना है संगत जी अगले दिन सवेरे चार बजे तो पहला उठ के ना तो के पीर बाबा जी दे नाम दा चिराग रोशन करना है न्याज बना के माफी मंगनी है पीर बाबा जी अगे कहना है मंजूर करना जी संगत जी फिर ती पीर बा जी ना हुए प्रसाद ना के अपना वर्त खोलना है सो इसी संगत